तो हेलो फ्रेंड्स, इस इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका फिर से स्वागत है फ्रेंड्स। तो आज की वीडियो में इस तरीके का एक सीलिंग फैन को रिपेयर करके देखूंगा। तो इसका जो दिक्कत है ना, इसके अंदर से बहुत ही घटिया साउंड निकल रहा है। तो आज की वीडियो में इसको ही देखेंगे कैसे रिपेयर करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले आपको दिखा देते हैं इसके अंदर से किस तरीके का साउंड निकल रहा है। तो वायर जो है ना, उसको लगा लेते हैं और उसके बाद आपको चेक करके दिखा देते हैं। तो ये देखिए, दोनों वायर को हमने लगा दिया है और अभी इसको डायरेक्ट हम सीरीज जो लाइन है ना, उसके अंदर दे देंगे, रामा सीरीज लाइन। और स्विच को ऑन कर दें तो देख सकते हैं इसके अंदर से कितना घटिया आवाज़ निकल रहा है, देख ही सकते हो। तो देख सकते हैं इसके अंदर से कितना घटिया आवाज़ निकल रहा है, चिर चिर करके। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इस तरीके का प्रॉब्लम को रिपेयर करके दिखाऊंगा और इजीली इस वीडियो को देखने के बाद मुझे भी उम्मीद है आप भी इस तरीके का जो सीलिंग फैन का दिक्कत होता है उसको भी रिपेयर कर सकते हैं। तो किस तरीके से करते हैं फुल डिटेल्स में आपको बताएंगे। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, छोटा होगा, बट इन्फॉर्मेशन जो है ना बहुत ही अच्छी होगी। इस तरीके से आप सीलिंग फैन को रिपेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आइए शुरू करते हैं वीडियो को। तो फ्रेंड्स जल्दी जल्दी करके मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट कर देता हूँ। इसका जो कवर है ना, जो नट था, उसको सब कुछ खोल लेते हैं और उसके बाद आपको दिखाएंगे। तो फिर देखिए, फ़ैन का जो नट था ना, मैंने खोल दिया है और पूरा फ़ैन को धीरे धीरे करके खोल देता हूँ। तो देख सकते हैं नीचे का जो कवर था उसको खोल चुका है। और जो कॉइल है उसको बाहर करने के लिए वो जो शाफ्ट है ना, उसके अंदर हथौड़ी से चोट मारेंगे इस तरीके से धीरे धीरे करके। तो जो कॉइल है ना वो धीरे करके बाहर आ जाएगा। तो देख सकते हैं धीरे धीरे करके मैं कॉइल को बाहर कर दे रहा हूँ। तो ये हमारा कॉइल है, सही है, इसको साइड में कर देते हैं। और अभी देखेंगे इसके ऊपर का और नीचे का जो बेयरिंग है ना उसको देखेंगे। तो देखिए इसके ऊपर का जो बेयरिंग है ना वो किस तरीके का हो चुका है और ये नीचे का बेयरिंग है ये भी देख सकते हैं किस तरीके का है। और इसके अंदर से जो साउंड आ रहा है ना बेयरिंग के अंदर से, मैं आपको सुनाता हूँ। देखिए, तो आपने सुना है, देखिए उसका जो बेयरिंग है उसके अंदर से कितना साउंड निकल रहा था, कैसा साउंड आ रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, जो सीलिंग फैन का जो ऊपर का और नीचे का जो बेयरिंग लगाया रहता है ना उसको ही खोल डालेंगे। और उसको खोलने के लिए जो नीचे का जो बेयरिंग होता है इसको खोलने के लिए इस तरीके का कूलिंग आता है, मतलब कूलर भी कहा जाता है इसको। बेयरिंग खोलने का जो कूलर होता है, तो उसको इस तरीके से रखने के बाद जो पत्ती है ना उसके अंदर घुसा देने के बाद थोड़ा सा हथौड़ी से चोट मारेंगे तो पत्ती जो है नीचे की तरफ आ जाएगा। और इसको अब जो नट है उसको टाइट करेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैं पूरा टाइट कर देता हूँ। देखिए, तो देख सकते हैं इस तरीके से धीरे धीरे करके आप कस देंगे और कस देने के बाद इसको मोड़ देंगे तो खुल जाएगा। तो देखिए कैसे खुलते हैं, इसको आप देख लीजिए, आपको कुछ भी आसानी होगी जब भी बेयरिंग आपको खोले। तो इस तरीके से ही खोलना चाहिए सीलिंग फैन का जो बेयरिंग है। तो इस तरीके से कस देने के बाद ऊपर का जो नट है ना उसको इस तरीके से पकड़ेंगे। तो देखिए मेरा तो एक साइड का नट नहीं है तो इसके लिए हाथ में लग रहा है। तो इसके लिए मैं थोड़ा सा एक कपड़ा लूँगी, कपड़े की मदद से मैं इसको पकड़ सकता हूँ और जो हाथ में वो नहीं लगेगा। तो इसके लिए मैं कपड़ा का यूज़ कर रहा हूँ और इस तरीके से घुमाएंगे तो देख सकते हो धीरे धीरे करके बाहर आ जाएगा। तो मैं घुमाता हूँ। तो देख सकते जो बेयरिंग है नीचे का वो खुल चुका है और इस तरीके से लूज़ करेंगे और पत्ती जो है ना वो हमारा धीरे धीरे करके बाहर आ जाएगा। तो देख ही सकते हैं जो बेयरिंग है वो हमारा खुल चुका है, नीचे का बेयरिंग। और अभी देखेंगे ऊपर का जो बेयरिंग है सीलिंग फैन का ऊपर का बेयरिंग कैसे खोलते हैं। तो उसको भी खोलने के लिए एक कूलर आता है, उसको भी खोलने के लिए तो देख सकते हैं इस तरीके का कूलर आता है। तो उस कूलर को क्या करेंगे, जो होल है ना उसके अंदर घुसा देंगे। घुसा देने के बाद हम क्या करेंगे, जो स्टील का जो पत्ती है आप देख ही सकते होंगे, स्टील का जो पत्ती है उसको घुसा देंगे और हथौड़ी से थोड़ा सा चोट मारेंगे तो नीचे की तरफ आ जाएगा। और नीचे का जो नट है उसको कस देंगे और इस तरीके से धीरे धीरे करके मोड़ेंगे तो हमारा जो बेयरिंग है ना वो खुल जाएगा। तो ये देख ही सकते हैं ऊपर का जो बेयरिंग था वो भी हमारा खुल चुका है, देख सकते हैं। तो इसी तरीके से सीलिंग फैन का बेयरिंग को खोला जाता है बहुत ही आसानी तरीके से। तो आप भी कर सकते हैं इस तरीके से, बट आपके पास कूलर होना चाहिए। जो बेयरिंग खोलने का जो कूलर होता है उसको आप खरीद सकते हैं। तो देख सकते
तो देखिए अब बेयरिंग चाहिए तो नीचे का और ऊपर का, जो नीचे का जो बेयरिंग का नंबर है और ऊपर का जो बेयरिंग का नंबर है ना, मैं स्क्रीन को ऊपर शो कर रहा हूँ, आप देख लीजिए। तो जो बेयरिंग का नंबर है मैं आपको बता दिया हूँ, और इस तरीके का बेयरिंग चाहिए 6201 एक नीचे का जो बेयरिंग है उसको लगता है, और 6202 जो नंबर है वो हमारा ऊपर का बेयरिंग का नंबर है। तो आइए फ्रेंड्स जल्दी जल्दी करके थोड़ा सा साफ़ करने के बाद बेयरिंग को मैं लगा देता हूँ, और उसके बाद इसको फ़ैन को है पूरा सेट करके आपको चला के दिखाऊंगा जो साउंड है वो पहले की तरह आ रहा है कि नहीं। तो फ्रेंड्स फैन को पूरा सा सेट करना कंप्लीट हो चुका है। अब थोड़ा सा वायरिंग करेंगे तो हमारा हो जाएगा, तो वायरिंग कर लेते जल्दी जल्दी करके। तो वायर को कनेक्ट करने के बाद इसको डायरेक्ट 220 वोल्ट पे चला के आपको दिखाएंगे। तो वायरिंग कर लेते जल्दी जल्दी करके। वायर का पूरा कनेक्शन हो चुका है, वायर का पूरा कनेक्शन हो चुका है। अब चेक करेंगे तो डायरेक्ट सीरीज लाइन पे पहले चेक करेंगे, पहले सीरीज पे चेक करेंगे। तो देख सकते हैं फैन पहले कैसा आवाज़ कर रहा था और अब घूम रहा है कैसा आवाज़ कर रहा है। पूरा क्लियर साउंड है, इसके अंदर कोई भी साउंड नहीं निकल रहा है, देख ही सकते हैं। ध्यान से सुनिए। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप कोई से भी सीलिंग फैन को रिपेयर कर सकते हैं जिसके अंदर से बहुत ही खराब साउंड निकल रहा है, तो इस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना, और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर देना, क्योंकि इस तरीके का रिपेयरिंग ट्यूटोरियल वीडियो इस चैनल पर डेली लेके आता हूँ, तभी तक आपको बस नोटिफिकेशन जाएगा। तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब